वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल दिव्या वर्ल्ड हब। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। हेलो दोस्तों, नमस्कार, प्रणाम। हमारे दिव्या वर्ल्ड हब में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आप लोगों के बीच आई हूँ और आज मैं कोई भी वीडियो लेकर नहीं आई हूँ। किसी चीज के बारे में मैं नहीं बता रही हूँ, ये मैं अपने बारे में बता रही हूँ, क्योंकि मुझे लगता है कि आप लोगों के बीच में रहने के बाद अपनी जो पहचान है वो बनानी है। और मुझे कहीं ना कहीं ये फील होता है कि यूट्यूब पे आने के बाद ये चीज कहीं खत्म हो जाए। मुझे इस चीज की डर लगी रहती है। क्यों कि चलिए मैं आप लोग को इस वीडियो के अंदर में बताने वाली हूँ। आप लोग वीडियो को देखते हैं, अगर हमारी वीडियो को सुनते हैं, अगर हमारे वीडियो को ध्यान से सुनते हैं, ध्यान से देखते हैं, तो इस चीज के बारे में जरूर सोचिएगा, क्योंकि हम आप लोगों से उम्मीद करते हैं कि आप लोग हमारी आवाज को जरूर सुनेंगे। इसलिए मैं आप लोगों से ये शेयर करना चाहती हूँ। तो चलिए मैं क्या शेयर करना चाहती हूँ मैं आप लोगों को बताती हूँ। तो हम ये शेयर करना चाहते हैं, यूट्यूब पे जितनी भी लड़कियां हैं और जितने भी आदमी हैं, आदमियों के बारे में तो कम लेकिन लड़कियों के बारे में मैं ये चीज ज्यादा कहना चाहूंगी कि जो लोग यूट्यूब चैनल पे आते हैं, चैनल बनाते हैं, वो पता है चैनल क्यों बनाते हैं। कुछ लड़कियों की तो प्रॉब्लम नहीं हो सकती, लेकिन बहुत सारी लड़कियों की यह प्रॉब्लम होती है। अब ये प्रॉब्लम कहाँ से स्टार्ट होती है मैं आपको बताती हूँ। जब किसी लड़की की शादी हो जाती है तो घर वालों को लगता है कि ये शादी करके आई है, इनका अब सब खत्म, ठीक है। वो या तो बहू के नाम से जानी जाती है या किसी की पत्नी के नाम से जानी जाती है। उनका जो पिछला है, क्या नाम है, उनका सर्टिफिकेट नाम क्या है, उसने कितनी पढ़ाई की है, वो सब कहीं ना कहीं खत्म हो जाता है। तो आदमी जो है, कोई भी आदमी अपने नाम या पहचान को खत्म करना नहीं चाहता है। हम मानते हैं हमारी शादी हो गई है और जिनसे शादी हुई है वही हमारे सब कुछ है। मैं मानती हूँ इस चीज को, ठीक है, वो हमारा धर्म है ना। लेकिन मैं यूट्यूब चैनल पे आई हूँ, इस उम्मीद से आई हूँ कि जो हमारा पहचान है, जो हमारी नाम है, वो कहीं खत्म ना हो और वो चीज कहीं गुम ना हो। इसलिए हम लोग यूट्यूब पे आते हैं और एक चैनल बनाते हैं। पहला मकसद तो हम लोग का यही होता है। और लड़कियां जो और लेडीज हैं वो शायद मुंह खोल के बोले या ना बोले या अपने आप में अंदर में घुटन महसूस करके रह जाए, वो अलग बातें हैं। लेकिन मैं आप लोगों से ये चीज शेयर करना चाहती हूँ। तो जिनके साथ होता है वो लोग भी समझेंगे इस बात को, और जिनके साथ नहीं होता है वो लोग भी ये बात को समझेंगे कि यूट्यूब चैनल पे इसलिए आते हैं कि जो हमारी जो आवाज है उसको एक पहचान मिले, हमारा जो नाम हो वो कहीं गुम ना हो, उसको एक पहचान मिले। इसलिए हम लोग जो ये चैनल है, जो हमारा ये यूट्यूब है, ये इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म है। इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म पे इसलिए आते हैं कि मैं अपने लिए कुछ कर पाऊँ, मैं अपनी आवाज उठा पाऊँ, हमारी आवाज जो है पब्लिक तक पहुंच पाए। इसलिए इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म पे हम लोगों ने आईडी बनाया, अपना अपना एक चैनल बनाया, ताकि मैं इस पे कुछ कर पाऊँ। जैसे कि किसी का कुकिंग चैनल है ना, और किसी के हाथ में कला है, कोई बहुत अच्छा खाना बनाती है इसलिए कुकिंग चैनल बनाया है। जिसके पास जैसा कला है वो उस तरह के अपने अपने वीडियो में प्रदर्शित करते हैं, दिखाते हैं। तो मैं जो वीडियो बनाई हूँ, मैं दिल्ली के अंदर रहती हूँ, है ना। तो मुझे लगा कि चलो मैं दिल्ली के अंदर रहती हूँ, ये बहुत अच्छी जगह है, यहाँ पे हर सुविधा है, यहाँ के बारे में लोग जानना चाहते होंगे जैसा कि मैं मुझे ऐसा लगता है। और यहाँ पे बहुत ऐसी चीजें हैं जो घूमने लायक है, देखने लायक है। तो मैं उन सब चीजों के ऊपर जो है वीडियो बना सकती हूँ, क्योंकि मैं ज्यादा तो नहीं, थोड़ी बहुत पढ़ी लिखी तो हूँ, तो मैं उन सब चीजों के बारे में अच्छे से बता सकती हूँ। मुझे ऐसा लगा तो मैंने एक चैनल खोला, है ना, और जिसका कि पहले नाम था ब्यूटी ब्लॉग्स 2। ब्यूटी ब्लॉग्स 2 चैनल को चेंज करके मैंने चैनल का नाम रखा दिव्या वर्ल्ड, क्योंकि ब्यूटी ब्लॉग्स 2 जब कोई भी हमारा चैनल ओपन करता था तो उसमें पार्लर की आती थी, मेकअप की आती थी। इसलिए मुझे सभी लोगों ने कहा कि आपका चैनल जल्द सर्च में नहीं आता है। मैंने खुद भी देखा कि मैं जब सर्च करती थी चैनल को तो वो चैनल सर्च में नहीं आता था, पार्लर की वीडियो निकल जाती थी, मेरी रियल तो जल्दी निकलती ही नहीं थी जब तक कि लिंक ना डालो तब तक। तो मैंने अपना नाम चेंज कर लिया, मैंने अपने चैनल का नाम रखा दिव्या वर्ल्ड, दिव्या वर्ल्ड हब। तो आप जो इस वीडियो को देख रहे हैं, इस चैनल का नाम है दिव्या वर्ल्ड हब। तो मैंने वीडियो डालना स्टार्ट किया, है ना। और मेरा मेन मकसद है कि ये जो चैनल है दिव्या वर्ल्ड हब,
इसको एक पहचान मिले, क्योंकि ये हमारा चैनल है और ये हमारा नाम भी है। तो मैं सोचती हूँ कि आप लोग के बीच में, इस बड़ी सी दुनिया में आप लोग के बीच में एक छोटी सी जगह बनाए, जो कि आप लोगों से मुझे ये उम्मीद है और मिल सकती है, और थोड़ा बहुत मिली भी है, क्योंकि आप लोग के प्यार से थोड़ा बहुत अब हमारे पास सब्सक्राइबर भी है और मेरी वीडियो अच्छे से चलती भी है और मैं लाइव भी करती हूँ। ये वीडियो खास करके उसके लिए है जो हमारे वीडियो को देखते हैं। ठीक है, मैं इस चीज को मानती हूँ, जो लोग लॉन्ग वीडियो देखते हैं वो लोग शॉर्ट वीडियो नहीं देखते, और जो लोग शॉर्ट वीडियो देखते हैं वो लॉन्ग वीडियो नहीं देखते, और जो इन दोनों को देखते हैं वो लाइव में नहीं आते। तो ऑडियंस जो है अलग अलग प्रकार के होते हैं। कुछ ऑडियंस लाइव देखने वाले होते हैं, कुछ ऑडियंस ब्लॉग देखने वाले होते हैं, कुछ ऑडियंस जो है शॉर्ट देखने वाले होते हैं। तो ऐसे ऐसे ऑडियंस होते हैं, और कुछ आदमी जो आपको जानते हैं वो लोग आप पे नजर रखने वाले होते हैं। जान देखते वो कुछ भी नहीं है और वो लोग आप पे नजर रखना चाहते हैं। ये हमारे साथ होता है, आप लोग के साथ भी होता ही होगा। आप लोग मुंह खोल के बोलो या इस बात को ना बोलो, इस चीज को तो मैं महसूस करती हूँ और मैं जानती हूँ, लेकिन आप लोग के बीच आज बोल रही हूँ। तो हम बात करने वाले हैं इस टॉपिक पे कि जो हम वीडियो बनाते हैं, आप लोग वीडियो को देखते हो, पर मैं ना आप लोगों से एक रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ कि मैं जितनी भी अच्छी वीडियो बना लूं, चाहे जिस टॉपिक पे बना लूं, जैसे कि नया नया मार्केट लगता है दिल्ली के अंदर, तो मैं उसके बारे में वीडियो बनाती हूँ। और कहीं जाती हूँ, मंदिर है, मस्जिद है, ताजमहल, लाल किला, और जैसे बुद्धा गार्डन और लोटस टेम्पल, सबके बारे में जो भी मैं वीडियो बनाती हूँ, ठीक है, उस वीडियो को देखते हैं। फिलहाल में अभी मैंने वीडियो बनाया था उसके बारे में, दिल्ली सिटी के अंदर जो गुरुद्वारा है उनके बारे में, और उसके बारे में सिर्फ वीडियो ही नहीं बनाया, बल्कि उसके बारे में जो मुझे थोड़ी बहुत जानकारी थी, जो मैंने जानकारी इकट्ठा किया तो आप लोग के साथ शेयर किया, यानी कि जो इतिहास रहा है उसके बारे में मैंने बताया। तो सब लोगों ने हमारे वीडियो को देखा, प्यार भी दिया। पर मैं ये बोलना चाहती हूँ आप सभी से कि मैं चाहे जितनी भी अच्छी वीडियो बना लूं, उस पर लोग कमेंट करते हैं नाइस ब्लॉग। हर वीडियो ब्लॉग नहीं होता। कुछ चीजें अगर आपको जानकारी मिलती है या अच्छा लगता है या आपको इन्फॉर्मेशन मिलता है कि ये जगह अच्छा है, आप यहाँ पे जा सकते हो, आपका मन खुश हो सकता है, तो प्लीज उस पे ना नाइस ब्लॉग कमेंट मत किया करो। उस वीडियो के अंदर जो भी रहती है अच्छी बातें, तो उसके बारे में आप कमेंट किया करो। कुछ अगर कमी है उस वीडियो के बारे में तो वो चीज बताया करो, सिर्फ नाइस ब्लॉग कमेंट मत किया करो। और कुछ लोग जो हमारे लाइव में आते हैं, तो वो पता है क्या कमेंट करते हैं, लाइव में आते तो मैं अच्छे लोग आते हैं, कुछ उटपटांग लोग भी आते हैं तो मैं उनको हाइड कर देती हूँ, क्योंकि और सब बाकी लोग तो अच्छे होते हैं, पर वो लोग भी आते हैं तो हमारे लाइव को लाइक नहीं करते हैं। तो आप लोगों से मैं बोलना चाहती हूँ कि लाइव में आते हैं तो लाइक जरूर करो। और दूसरी बातें मेरी ये थी कि लाइव में जो भी आते हैं तो मुझे कमेंट करते हैं भाभी जी। तो हमारे ये चैनल का नाम भाभी जी नहीं है, हमारे चैनल का नाम दिव्या वर्ल्ड है। माना कि मेरी शादी हो गई है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि हमारा नाम खत्म हो जाए। अरे हम तो आप लोगों से ही उम्मीद करते हैं कि हमारे नाम को एक पहचान मिले। मुझे अपने नाम को आगे बनाना है, मुझे अपनी आवाज को आगे बनाना है, मुझे अपने चैनल को प्रमोट करना है। तो प्लीज आप लोग मुझे भाभी बोल के ना भाभी प्लीज मत बोला करो। हमारे जो चैनल का नाम है उससे मुझे आवाज लगाया करो, मुझे दिव्या वर्ल्ड हब से बोला करो, तो मुझे अच्छा लगता है। इससे क्या होता है कि हमारे चैनल का जो नाम होता है उसका प्रमोशन होता है, उसका प्रमोट होता है। पर जो आप लोग सिर्फ भाभी जी बोलते हो ना, इसका प्रमोट नहीं होता है। इसलिए ना मैं थोड़ी सी दुखी हूँ और आप लोगों से ये बताना चाहती हूँ, शेयर करना चाहती हूँ, क्योंकि ये प्रॉब्लम मेरी खत्म नहीं हो रही है। और लोग जो हमारे वीडियो देख रहे हैं वो सिर्फ नाइस ब्लॉग कमेंट करते हैं, ये भी हमारी प्रॉब्लम है। आप लोग को लगता होगा कि नहीं ऐसे नॉर्मल नहीं है, नॉर्मल नहीं है, ये मेरी थोड़ी सी प्रॉब्लम है। प्लीज आप लोग अगर प्यार देती हो, सपोर्ट देती हो, तो अच्छे से प्यार सपोर्ट दिया करो, क्योंकि मैं आप ही लोगों से ये उम्मीद लगा सकती हूँ। बाकी ऐसे तो लगा नहीं सकती, क्योंकि जो हमारे चैनल पे आते हैं वो आप लोग हैं, आप लोग हमारे अपने होते हैं। बाद में की वीडियो में जो कमी होती है वो कमेंट किया कीजिए। और जो हमारे चैनल का नाम है दिव्या वर्ल्ड हब, तो प्लीज दिव्या वर्ल्ड हब को अगर सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब जरूर कीजिए, और अच्छे प्यारे प्यारे कमेंट कीजिए। हमारे वीडियो में क्या कमी आती है सबको बताइए, क्योंकि मैं आप लोगों से उम्मीद करती हूँ, और ये भी उम्मीद करती हूँ कि आप लोग हमारे चैनल पे जरूर आइए। ख्याल रखिए। बाय बाय, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।